নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল, এনআইএছৰ পৰা ডি এল এড কৰা প্ৰায় সংখ্যক প্ৰাৰ্থীয়ে এতিয়া হতাশাত ভোগা দেখা গৈছিলে 28 তাৰিখৰ এই জাজমেণ্টটোক লৈ। আপোনালোকক মই এই ভিডিঅ'টোৰ যোগেৰে এটা সুখবৰ দিব বিচাৰিছোঁ। আশা কৰোঁ ভিডিঅ'টো আপোনালোকে শেষলৈ চাব। খুব এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ভিডিঅ' হয় যে সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ ৰায়দানৰ পিছতে বহুতে হতাশাত ভুগিছে। এইকাৰণে কাৰণ সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ ৰায়দানটো আৰু কোনো ধৰণৰ লৰচৰ নহয়, যি কৈছে সেইটোৱে হ'ব। কিন্তু বন্ধুসকল, এই ভিডিঅ'টোত আপোনালোকে এটা বিকল্প দেখিবলৈ পাব। সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ এই ৰায়দানটো উপৰি এটা বিকল্প ব্যৱস্থা আপোনালোকৰ বাবে আছে আৰু একাংশই সেই বিকল্প ব্যৱস্থাটো কৰি আছে আৰু তেওঁলোকৰ প্ৰচেষ্টাত আপোনালোকে হয়তো ভাল দিন, ভাল খবৰ এটা আপোনালোকৰ বাবে আহিব পাৰে। এই ভিডিঅ'টোত সবিশেষ কথাখিনি জানিব পাৰিব যে সুপ্ৰিম কোৰ্টে যিটো ৰায়দান কৰিছে, সেই ৰায়দানৰ ভিত্তিত একাংশ প্ৰাৰ্থীয়ে কি কৰিছে যে তেওঁলোকে এটা ৰিভিউৰ কাৰণে পুনৰ সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ ওচৰত তেওঁলোকে আবেদন কৰিব। মানে সুপ্ৰিম কোৰ্টে 28 তাৰিখত যিটো জাজমেণ্ট দিলে, সেই জাজমেণ্টটোৰ ওপৰত পুনৰ এটা ৰিভিউ কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে আবেদন কৰিব সুপ্ৰিম কোৰ্টক, যাতে এনআইএছৰ পৰা অধিক সংখ্যক ডি এল এড কৰা প্ৰাৰ্থী, যিহেতুকে বয়স ইতিমধ্যে উকলি যাবৰ হ'ল বা তেওঁলোকে যিহেতুকে সময় ঘূৰাই নাপায়, তেওঁলোকক সময় কোনে ঘূৰাই দিব? যিহেতুকে তেওঁলোকে নিজ খেয়ালখুচি মতে এনআইএছৰ পৰা ডি এল এড কৰা নাছিল, চৰকাৰে যিহেতুকে কৰিবলৈ বাধ্য কৰাইছে, যিখিনি প্ৰাইভেট ব্যক্তিগত খণ্ডৰ বিদ্যালয়ত কৰি থকা বা ইন চাৰ্ভিছসকলক তেওঁলোকে কৰিবলৈ বাধ্য কৰাইছিল, ঠিকে আছে। কিন্তু যিখিনি ব্যক্তিগত খণ্ডৰ বিদ্যালয়ত কৰা টিচাৰ আছিলে, তেওঁলোকেও যিহেতুকে এন আই এছৰ আণ্ডাৰত ডি এল এড কৰিছিলে চৰকাৰৰ হেঁচাত, গতিকে সেই প্ৰাৰ্থীখিনি এতিয়া এই এন আই এছৰ পৰা ডি এল এড কৰি যদি টেটত তেওঁলোকে আবেদন কৰিব বিচাৰে বা তেওঁলোকে যদি টেটত চাকৰিটো নাপায়, তেনেহ'লে তেওঁলোকৰ ভৱিষ্যত কি হ'ব? গতিকে এনেকুৱা বিভিন্ন কাৰণ দেখুৱাই এই সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ ওচৰত এটা ৰিভিউৰ কাৰণে তেওঁলোকে আবেদন কৰিব বুলি জনোৱা হৈছে। আপোনালোকে আশা কৰক এই ৰিভিউটোৰ পিছত যাতে এটা ভাল খবৰ সুপ্ৰিম কোৰ্টে বিবেচনা কৰে, এই প্ৰাৰ্থীখিনিৰ ভৱিষ্যতৰ কথা ভাবি আপোনালোকে ৱেইট কৰিব পাৰে আৰু আপোনালোকৰ বাবে ভাল খবৰ হয়তো আহিব পাৰে। এতিয়া মই আপোনালোকক চিধাকৈ শুনাব বিচাৰিম, ৰিভিউৰ কাৰণে আবেদন কৰিব বিচৰা এই প্ৰাৰ্থীসকলে কি জনাইছে, আপোনালোকে তেওঁলোকৰ মুখেৰে কথাখিনি শুনক আৰু ভাল খবৰটোৰ বাবে আপোনালোকে ৱেইট কৰক। स्पष्ट रूप से सबसे बड़ी बात जो है, एनसीटी में जो स्पष्ट रूप से मान्यता पत्र जारी किया है उसको गजट बनाने की क्या आवश्यकता है, इसको लेकर के लगातार हम देख रहे हैं। आप सभी लोगों के लिए जिज्ञासाएं आ रही हैं। साथियों, गजट का मतलब ये होता है राजपत्र में इसलिए जारी कराने को लेकर के नंदन सिंह गोहरा ने स्पष्ट रूप से ये पैरवी की है कि स्पष्ट रूप से ये अगर गजट बन जाता है तो एक मान्यता पत्र बन जाएगा। मान्यता पत्र मतलब राजपत्र बन जाएगा और पूरे देश में वो अलाउ हो जाएगा, मान्य हो जाएगा। लेकिन साथियों, बात करें इसके लिए लगातार प्रयास किया जा रहा है और लगातार बात कर ले तो आपके रमेश पोखरियाल निशंक जी कहीं ना कहीं पत्र लिख चुके हैं और राज्य मंत्री आपके अजय भट्ट जी भी लिख चुके हैं। ऐसे ही आप लोगों को प्रयास जारी रखना है। साथियों, जल्द से जल्द अगर ये दबाव बनता है तो आपके लिए, अगर एनसीटी का मान्यता पत्र जो है गजट बन जाता है तो एक आपके लिए और की पॉइंट हो जाएगा, क्योंकि जो है गजट बनते ही आप ये स्पष्ट कर सकेंगे कि कहीं ना कहीं स्थितियां बहुत ही महत्वपूर्ण है। लेकिन साथियों, वर्तमान में देखें तो ये भी प्रयास आपको जरूरी करने हैं, लेकिन आपको रिव्यू पिटीशन के पॉइंट्स जो मजबूत हैं उन पर जरूर विचार करना चाहिए, क्योंकि हमें वो गलतियां दोबारा नहीं करनी है जो कहीं ना कहीं अब सुनवाई के दौरान हो चुकी है और जिनके कारण कहीं ना कहीं हम लोग जो है बाहर आ चुके हैं। साथियों, स्पष्ट कर दें, जो भी चीजें हैं वो स्पष्ट हैं। रिव्यू के माध्यम से हम प्राथमिक शिक्षक भर्ती में नहीं जा सकते, लेकिन साथियों बात करें, हमें जो आदेश मिला है उसके हिसाब से हम प्राथमिक शिक्षक भर्ती में नहीं जा सकते, लेकिन रिव्यू के माध्यम से हम जाएंगे और स्पष्ट करेंगे। अगर हमें प्राथमिक शिक्षक भर्ती में मौका नहीं दिया जाएगा तो आखिरकार हमारा भविष्य क्या होगा? सरकारी विद्यालयों में या गैर सरकारी विद्यालयों में, मान्यता प्राप्त विद्यालयों में, फिर हमारी हम कैसे सिक्योर होगी, हमारी जो है कहीं ना कहीं हम कैसे आगे की स्थितियां स्पष्ट होंगी? और सबसे बड़ी बात है, जो हमारे चयनित हैं उनके लिए तो सबसे बड़ी बात है कि वो विशेष तौर पर इस रिव्यू के लिए पॉइंट्स स्पष्ट करें और कहीं ना कहीं चाहें कि सुप्रीम कोर्ट में स्पष्ट रूप से आपकी महत्वपूर्ण तैयारियां हों। और साथियों, रिव्यू के माध्यम से आप सभी साथियों के लिए विशेष सूचना ये भी है कि रिव्यू आप सभी को डालना है और ऐसे एडवोकेट पैनल को उतारना है जिससे आप सभी लोगों का जल्द से जल्द मामला निस्तारित हो। और हम सभी साथियों के लिए विशेष चीजें यही है
कि आपकी तैयारी ही आपको प्रबल करती है। और साथियों, टीम जो है आपकी बिहार टीम की तरफ से स्पष्ट रूप से सूचना आ गई है कि उन्होंने रिव्यू के लिए सबसे पहले जो है तैयारी पूर्ण की है और रिव्यू जाने वाले हैं। और कहीं ना कहीं बिहार से ही हम लोगों को हाईकोर्ट से जीत मिलना स्टार्ट हुई थी और अंततः जो है कई दो तीन स्टेट्स में आपको जीत मिली और आखिरकार सुप्रीम कोर्ट में फैसला गया। किस कारण से ये फैसला जो है विपरीत गया, ये सारी चीजें अलग की बात है, लेकिन अब आपको रिव्यू पर विशेष तौर पर ध्यान देना है और उसके बाद की स्थितियों पर बात करेंगे। तो साथियों, हमारा स्पष्ट मत यही है कि सभी साथी एकजुट रहें और रिव्यू पिटीशन के माध्यम से हम वो सारे तथ्य कोर्ट के सामने प्रेजेंट करें जिससे हम सभी साथियों का कल्याण हो सके और हम सभी साथियों के लिए दोबारा से सुप्रीम कोर्ट कुछ मानक तय करे, चाहे वो आपके लिए ब्रिज कोर्स करा करके फिर से आपको मौका दिया जाए या कहीं ना कहीं स्पष्ट रूप से जो भी चीजें हैं कोर्ट में स्पष्ट रूप से जो आदेश या कुछ चीजें हमारी जो नहीं प्रेजेंट कर सके थे वो हम रिव्यू के माध्यम से अवगत कराएं और जल्द से जल्द अपने मामले में निस्तारण कराएं और कहीं ना कहीं हम आगे बढ़ जाएं। इसको स्पष्ट करेगा कोर्ट में, हमें उनको पार्टी बना करके कोर्ट में लाना है और उनसे स्पष्ट कराना है कि आखिरकार हमें 18 माह का प्रशिक्षण क्यों दिया गया, इसका असली जिम्मेदार कौन है। और अगर ऐसा हो जाता है और स्पष्ट हो जाता है और कहीं ना कहीं स्थितियां आप सभी लोगों के लिए महत्वपूर्ण है और कहीं ना कहीं एनआईएस माध्यम से जितना भी आप सभी लोगों को के लिए जो भी मसौदा तैयार किया गया है उस पर क्यों अमल नहीं किया गया, क्यों कोर्ट ने इसको बाहर किया, सबसे बड़ा तथ्य यही है। तो हम सभी चीजों पर विचार करके ही आगे बढ़ेंगे और रिव्यू पिटीशन के माध्यम से जो हमारी टीम से वो लगातार प्रयास कर रही है, उचित चीजों को लेकर के कोर्ट में जाने वाली है और जिन चीजों के हिसाब से हमें आगे जो है हमारी नियुक्ति का मार्ग प्रशस्त हो सके, हम प्राथमिक शिक्षक भर्ती में रह सके, हमारे चयनित भाई सेफ हो सके, ये सभी चीजें जो कहीं ना कहीं रिव्यू पिटीशन पर ही निर्भर करती है, क्योंकि रिव्यू पिटीशन एक सबसे बड़ी उम्मीद की किरण आप सभी साथियों के लिए है।